तो मैडम जी आज क्या खिलाइएगा आप? आज हम आपको पंजाब की नॉनवेज थाली खिला रहे हैं, स्पेशल वाली। लगा दीजिए। इसका प्राइस क्या रहेगा? इसका प्राइस सर रहेगा 160 रुपीज़। 160 ठीक है। जी सर। इसमें चिकन के कितने पीस आएंगे? इसमें चिकन के 4 पीसेज आएंगे। ठीक है। पहला पीस कौन सा है? पहला पीस सर लेग का रहेगा। लेग का। दूसरा? दूसरा सर बोल पीस, इसमें सब मिक्स पीसेज रहेंगे। ठीक है। और राइस कौन सी यूज करते हैं अपन? राइस सर हमारे बासमती राइस होते हैं, ये बिरयानी वाले जो रहते हैं। बिरयानी वाले राइस। हाँ जी। 2 चपाती। 2 चपाती आ गई यहाँ पे अपनी। जी। अब राइस के साथ आपको 2 पीसेज एक्स्ट्रा और मिलेंगे। 2 पीस और मिलेंगे चिकन के। बिल्कुल। ठीक है। इसका प्राइस कितना रहेगा? इसका प्राइस रहेगा सर 160 रुपीज़ ओनली।